इंडिया पे राज करने वाली कुछ गजब की कंपनियां। गाइज ऐसे 3 ट्रैक्टर आज आप लोग को दिखाने वाला हूँ जो गाइज बहुत ही कूल लगते हैं देखने में। गाइज हर एक कंपनी का हर एक बेशुमार ट्रैक्टर जरूर होता है जो उस कंपनी को ग्रोथ दिलाता है। फर्स्ट नंबर पे आता है गाइज, आप लोग देख सकते हो मैसी। मैसी का जो है गाइज 1035 वाला वर्जन जो है बहुत ही कूल लगता है, देखने में भी बहुत ज्यादा कूल लगता है और गाइज इसकी ताकत भी वैसे ही है। आप लोग देख सकते हो किसान इसके ऊपर कितना ज्यादा पैसा खर्च करके इसको बहुत ही ज्यादा अच्छा दिखाते हैं। गाइज सेकंड नंबर पे आता है महिंद्रा एंड महिंद्रा। महिंद्रा का गाइज ये वाला जो वर्जन है 575 DI वाला जो वर्जन है गाइज बहुत ही कूल लगता है, इसे रेड हॉर्स भी कहते हैं। और थर्ड नंबर को देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दो। थर्ड नंबर पे आता है हमारा ये न्यू हॉलैंड। न्यू हॉलैंड को आप लोग देख सकते हो, ट्रक जैसी भरी हुई ट्राली को ये आराम से खींच ले जाता है।